क्या मॉम मेरी मुझे यकीन नहीं हो रहा है, मैं इतने क्यूट बच्चों की सौतेली माँ हूँ। मॉम आपका स्वागत है हमारे में। हे भगवान, मेरे तो लग गए, मैं इनकी सौतेली माँ कैसे हो सकती हूँ? मॉम आप मेरे साथ चलिए, मैं आपको अपनी कंपनी का बॉस बना दूंगा। पायल, अपनी आंखों से देख लो, तुम्हारा होने वाला बॉयफ्रेंड किसी और लड़की के साथ घूम रहा है। कार्तिक के बच्चे, मेरी इतनी हिम्मत मेरे रहते हुए किसी और लड़की के साथ मौज कर रहा है। और जब यह तीनों बच्चे मुझे अपने घर लेकर आते हैं तो इतने गहने देखकर मेरी तो नीयत ही फिसल जाती है। और जब मैं यह सारे गहने समेटकर भाग रही होती हूँ तभी कार्तिक की गर्लफ्रेंड मुझे रास्ते में पकड़ लेती है। क्यों चुड़ैल, तू मेरी कार्तिक पर लाइन मारेगी? अरे रे बेटा, तुम्हें गलतफहमी हो गई है, दरअसल मैं उन तीनों की सौतेली माँ हूँ। रुक चुड़ैल, तू ऐसे नहीं बताएगी, मुझे सबक सिखाना ही पड़ेगा। पायल ये तुमने क्या किया? क्या किया? तुम बताओ, तुमने मुझे धोखा क्यों दिया? क्या सच में ये आपकी मॉम है? तुमने मेरी मॉम को धक्का दिया, इसीलिए मैं तुमसे हमेशा हमेशा के लिए रिश्ता तोड़ रहा हूँ। इसके बाद मेरी हालत इस तरीके देख मेरे तीनों बच्चे बहुत दुखी हो जाते हैं। आने वाली बात देखने के लिए सब्सक्राइब जरूर करें।